हेलो दोस्तों, अगर आपके पंखे में से खट-खट या कटर-कटर या ची-ची की आवाज़ आ रही है तो आप पंखे का इस तरह से ये देख लीजिए वीडियो, इस तरह से कर लीजिए, सारा परेशानी दूर हो जाएगा। पहले तो कैपेसिटर निकाल लीजिए, उसके बाद 3 स्क्रू जो लगे हैं उसको खोल लीजिए। और खोलने के बाद इस तरह से निकाल कर के इसका जो ऊपर और नीचे का है बेयरिंग चेंज कर देंगे, तो ये प्रॉब्लम आपका हमेशा के लिए सही हो जाएगा। ये देखिए, ये पुलर से इसको निकाल लेते हैं। और निकालने के बाद ये ऊपर और नीचे का दोनों का जहाँ जिस तरह का छोटा बड़ा है उस तरह से लगा करके इसको फिट कर लीजिए। अब इसके बाद इसको चला करके सीरीज में चेक कर लीजिए। देखिए पंखा